بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي خلق الخلائق بإرادته ودح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم فإن صلة الرحم محبة في الأهل ومثراة في المال ومنسعة في الأثر رواه الترمذي او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو حقوق کی جگہ بنائی ہے یہ دنیا دار الحقوق ہے آخرت دار الجزا ہے دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت عمل کے بدلے کی جگہ ہے دار الجزا ہے اللہ نے دنیا میں دو حق دیے ہیں ایک تو اللہ اور اللہ کے رسول کا حق ہے نمبر دو پوری دنیا کے انسانیت کا حق ہے اللہ نے اپنے حق کم بتائے بندے کے حقوق زیادہ بتائے جانوروں میں کوئی حقوق نہیں کیونکہ جانوروں کی کوئی رشتہ داری نہیں ہوتی حقوق جگہ ہوتے ہیں جہاں رشتہ داریاں ہوتی ہیں نکاح کے پہلے خطبے میں نکاح کے خطبے میں جو پہلی جو آیت پڑھی جاتی ہے جس میں اللہ فرماتے ہیں لوگوں اپنے رب سے ڈرو جس رب نے تم کو پیدا کیا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ اے لوگوں تم اپنے اس پروردگار سے ڈرو جس نے تم کو ایک ہی نفس سے پیدا کیا وقون آدم علیہ السلام کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے اللہ نے حوا کو پیدا کیا پہلے آدم علیہ السلام کو اکیلے کو اللہ نے پیدا کیا اور آدم علیہ السلام کی بائی پسلی سے اللہ نے حضرت حوا کو پیدا کیا وخلق منها زوجها آدم ہی میں سے اللہ نے حوا کو بنایا پھر دونوں کا نکاح ہوا دونوں کی جوڑی ہوئی تو اللہ نے ان سے بہت ساری امت کو پیدا کیا اور پھیلایا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اللہ تعالیٰ نے دونوں کو پیدا فرمانے کے بعد دونوں کی جوڑی ہوئی دونوں کا نکاح ہوا نکاح ہونے کے بعد اللہ نے دنیا میں بہت سی امت ان سے پھیلائی بہت سے بندے وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً آدم علیہ السلام کا جب نکاح ہوا تھا تو ان کی اولاد کی ترتیب یہ تھی کہ دو جوڑے پیدا ہوتے تھے ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہمیشہ لڑکا لڑکی ساتھ میں پیدا ہوتے تھے دوسری مرتبہ جو پیدا ہوتا تب بھی لڑکا اور لڑکی پیدا ہوتے تھے تو پہلا جو لڑکا ہوتا تھا اور جو دوسری لڑکی ہوتی ان سے ان کا آپس میں نکاح ہوتا تھا اور پہلی جو لڑکی ہوتی تھی اور دوسری مرتبہ جو لڑکا پیدا ہوا ان دونوں کا آپس میں نکاح ہوتا تھا آپ شاید قرآن و حدیث پڑھتے ہو یا اپنے اپنے مساجد میں تفسیر کے حلقے میں بیٹھتے ہوں گے تو آپ کو قابل حابیل کا قصہ پتہ ہوگا یہ قابل حابیل دونوں آدم علیہ السلام ہی کے بیٹے ہیں اور قابل نے حابیل کو جو قتل کیا ہے وہ لڑکی کی بنیاد پر ہی کیا ہے پیدائش کی ترتیب شادی کی ترتیب اللہ نے ایسی بنائی تھی تو قابل کو لڑکی پسند نہیں آئی تو قابل نے حابیل کو قتل کر دیا سب سے پہلا مرڈر کرنے والا دنیا میں قابل ہے اس کے بعد دنیا میں جتنے بھی خون ہوں گے دنیا میں جتنے بھی قتل ہوں گے اس سارے قتل کا گناہ قابل پر ہے اور قابل کو یہ بھی پتہ نہیں تھا کیسے دفن کرنے کا تو ایک کوے نے بتایا پورا قرآن نے فبعث اللہ غرابن یواری اصل میرا بیان کا یہ موضوع بھی نہیں ہے تو میں نے اشارتاً کہہ دیا کہ کوے نے دیکھا ایک کوا مر چکا تھا وہ کھڈا کھود کے اس کو گاڑ رہا تھا
तो उसने देखा काबिल ने, तो फिर काबिल ने हाबिल को दफन कर दिया। इसके बाद अल्लाह ने आगे वाली आयत के टुकड़े में फरमाया वत्तकुल्लाहा अल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रकीबा। तुम उस अल्लाह से डरो जिसके नाम से तुम आपस में एक दूसरे से सवाल किया करते हो, और रिश्तेदारियों से डरो, अल्लाह ताला तुम पर निगेबान है। ये निकाह के खुतबे में आयत पढ़ी जाती है। अल्लाह से डरो जिसके वास्ते तुम आपस में एक दूसरे को सवाल किया करते हो। एक इंसान के एक इंसान पर हक है, सामने वाला पैसा नहीं देता तो अगर वो होता है ताकतवर तो मारकर अपने हक को वसूल करता है, मांगने वाला ताकतवर होता है तो सामने वाले को मारकर अपने हक को वसूल करेगा। लेकिन वो सामने वाले को मान नहीं सकता, सामने वाला ताकतवर है तो अल्लाह का वास्ता बीच में लाता है। इसको अल्लाह ने कुरान में कहा है वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना, भाई अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूँ मेरा कर्जा दे दे। ये अल्लाह कुरान में कहना चाहते हैं कि तुम अल्लाह का वास्ता देकर सवाल कर तो आपस में दूसरे से। तो अल्लाह फरमाते हैं जब तुम्हें देने की बारी होती है तो अल्लाह का वास्ता देते हो, लेकिन जब देने की बारी आती है तो अल्लाह का वास्ता क्यों नहीं देते? तुम इस वक्त तुम अल्लाह के हक को अदा करके अल्लाह से डर कर उसके हकूक को अदा किया करो। जिसका तस्कर अल्लाह ने आगे वाले टुकड़े में कहा वल अरहाम, अरहाम जमा के अरहाम बहुवचन है, उसका एक वचन आता है रहीम, और रहीम बोलते हैं वो माँ जिसकी होती है जो बच्चा दानी, जिसमें इंसान का नुतफा होता है, जहाँ से बच्चा बनता है 9 महीना या अल्लाह ताला को जितना वक्त अल्लाह ताला को तय करना होता है, मादर रहम उसको बोलते हैं अरबी में रहीम, उससे रिश्ते निकलते हैं। और उसकी जमा है अरहाम, रिश्तेदारियों के हकूक को अदा करना, कि रिश्तेदारियों के हकूक को अदा करने की बुनियाद माँ के पेट के रहम से पड़ी है। कुरान करीम एक अजीब व गरीब किताब है, पढ़ने वाले चाहिए समंदर हैं। कुरान करीम का एक एक लफ्ज ऐसी ऐसी बातें, दुनिया की साइंस कुरान करीम के सामने फैल है। स्टडी करने वाले चाहिए, मुताला करने वाले चाहिए, कुरान करीम के अंदर जाने वाले चाहिए, गोता लगाने वाले चाहिए, क्योंकि कुरान करीम कयामत तक के लिए हिदायत की किताब है। तुम अल्लाह से डरो जिसके लिए तुम आपने सवाल, और रिश्तेदारियों के बारे में अल्लाह से डरो तो रिश्तेदारियों को जाया मत करो। रिश्तेदारी बहुत बड़ी चीज है, एक होता है रिश्ता खानदानी, एक है ससुराली। अल्लाह ने दोनों को कुरान में बयान किया है वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल मा'इ बशरन फजअलहू नसबन वसिहरा वकान रब्बुका क़दीरा। मेरा अल्लाह वो ज़ात है जिसे इंसान को एक पानी के नुतफे से पैदा किया, और अल्लाह ने नसबी रिश्ता भी बनाया और अल्लाह ने ससुराली रिश्ता भी बनाया। फजअलहू नसबन वसिहरा वकान रब्बुका क़दीरा, और आपका रब दोनों के रिश्ता निभाने पर क़ादिर है। बच्चा पैदा होने के बाद, चूंकि बच्चा एक नुतफे से पैदा नहीं होता बल्कि माँ बाप के दोनों के नुतफे से बच्चा पैदा होता है, तो बच्चा पैदा होते उसको रिश्तेदारी लग जाती है, ये मेरे अब्बू है, ये मेरी माँ है। फिर अब्बू के अब्बा को दादा होते हैं, अब्बू की माँ दादी होती है, फिर अंकल है, चचा है, सारे के सारे रिश्तेदारियाँ उसके साथ लग जाती हैं। फिर चूंकि माँ से भी पैदा हुआ है तो माँ की रिश्तेदारियाँ भी उसके साथ लग जाती हैं, कि मेरे नाना है, नानी है, मेरे मामू है, मेरी खाला है, मेरी खालू है, ये सारी रिश्तेदारियाँ हुई। तो रिश्तेदारियों के हकूक को अदा करना, जिसको बोलते हैं अरबी में सिला रहमी, उर्दू में बोलते हैं, ये ज़रूरी है, सिला रहमी ज़रूरी है। बल्कि आजकल अल्लाह का करम और एहसान है कि हमारे मजहब इस्लाम में तो रिश्तेदारियों के नाम हैं, दादा है, दादी है, मामू है, चचा है, खालू है, फूफा है। अंग्रेज़ी में तो ऐसे वर्ड है जिसमें अंग्रेज़ में ये कितनी तंग जबान है जिसके लोग हम आशिक हैं, इतनी तंग जबान है जिसमें रिश्तेदारियों को बयान ही नहीं किया। अब अंकल में मामू भी होता है, अंकल खालू को भी बोलते हैं, अंकल फूफा को भी बोलते हैं। वे कौन है कि मेरे अंकल है? अंकल कौन, तेरे अब्बू के भाई हैं या तेरी अम्मी के भाई हैं या तेरे अब्बू के बहनों ही तेरे फूफा हैं? तो एक अंकल में 4-5 रिश्ते जमा हो गए, ये सही ताबीर नहीं है, हकूक अदा नहीं हो सकते। आंटी ले लो, कि भाई आंटी हमारे तो चची अलग है, वे चची तो चचा की घरवाली को बोलते हैं, मामी तो माँ के रिश्ते से मामू की घरवाली को मामी बोलते हैं, लेकिन आंटी में मामी भी आ गई, आंटी में चची भी आ गई, आंटी में फूफी भी आ गई, ये कितनी अंग्रेजी तंग जबान है। दादा को भी ग्रैंड फादर कहते हैं और नाना को भी ग्रैंड फादर कहते हैं, है कि नहीं? तो इतनी तंग जबान अंग्रेजी सिर्फ जरूरत के लिए सीखना चाहिए, वरना सीखने की जबान तो अरबी है। जन्नत की जबान भी अरबी, जन्नत की जबान भी अरबी, कब्र की जबान भी अरबी, और अरबी के बोल में जितनी मिठास है इतनी मिठास किसी जबान में नहीं। तो मेरे अल्लाह ने रिश्तेदारी को अदा करने का हुक्म दिया कि भाई रिश्तेदारी को अदा करो।
हदीस पाक में है कि सिला रहमी के तीन फायदे हैं। जो इंसान ये चाहता हो कि अल्लाह ताला उसके रिस्क में बरकत दे, अल्लाह उसकी उम्र में बरकत दे और अल्लाह उसके खानदान में बरकत दे, तो मेरे नबी ने फरमाया मन अहब्ब अन युबसत लहु फी रिस्कहि व युवस्सअ लहु फी उमुरिहि फलयसिल रहीमा, वो अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव करे। आजकल इंसान तहज्जुद गुजार होता है, आलिम दीन होता है, दीनदार होता है, बड़ा बड़ा एक सोसाइटी का बहुत बड़ा आदमी होता है, लेकिन रिश्तेदारों से उसकी बिगड़ी होती है। और हदीस पाक पक्की है, मेरे नबी ने फरमाया कि है रिश्तेदारी इन्नर रहीम शुजनत मिनर रहमान, कि रिश्ते सिला रहमी ये अल्लाह ताला की सिफत रहमान से निकाली हुई है। जो रिश्तेदारी को जोड़ेगा अल्लाह उसको जोड़ेगा, और जो रिश्तेदारी को काटेगा अल्लाह उस पर जन्नत को हराम कर देगा। मजहब इस्लाम में रिश्तेदारी अदा करने के बहुत बड़े फवाइद हैं। एक मालदार आदमी है तो अपने रिश्तेदारों में जो गरीब है उनको हुकूक को अदा करे, बल्कि अपनी कमाई का हिस्सा रिश्तेदारों पर हमेशा के लिए खर्च करे। हम जो शादी का मौका तलाश करते हैं, वो शादी के मौके पर बहन को जोड़ा दे दिया, शादी के मौके में तो रस्म रिवाज हुआ, तुम तो रस्म रिवाज पर लाखों रुपये भी खर्च करोगे बरकत तो नहीं होगी, गुनाह होगा। सिला रहमी का मतलब ये होता है कि भाई माँ का हक अदा करना, बाप का हक अदा करना, भाइयों के हकूक को अदा करना, घर के एक इंसान के हक को अदा करना, और हक इसलिए अदा करना है कि मुझे अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म समझ कर तुम सिला रहमी करोगे तो आसान हो जाएगी। कि अल्लाह का हुक्म है कि अब्बू मैं आपका इसलिए हक अदा कर रहा हूं कि मेरे अल्लाह ने अब्बू के हकूक अदा करने का हुक्म दिया है। अल्लाह का हुक्म समझ कर हकूक को अदा करना, वरना रस्म व रिवाज के मुताबिक हकूक को अदा करोगे तो हकूक पायमाल होंगे। मैं आपको एक मिसाल देकर समझाऊं, एक इंसान के घर में टेलीफोन है, आदमी जब टेलीफोन से बात करेगा तो उसका टेलीफोन पहले एक्सचेंज में लगेगा, फिर वहां से आगे जाएगा, दोनों मकान करीब करीब है पड़ोस में, वहां भी टेलीफोन है यहां भी टेलीफोन है, और सबके कॉन्टेक्ट होते हैं एक्सचेंज से। एक आदमी ने यहां से फोन किया, अपने पड़ोस में दोनों की दीवार एक है तो डायरेक्ट फोन नहीं जाएगा, बल्कि फोन वहां एक्सचेंज पर जाएगा, फिर वहां से वहां होगा कनेक्ट। अगर वो वहां जवाब भी देगा ना तब भी उसको जवाब वहां से आएगा। रिश्तेदारों के हकूक इसलिए अदा करने हैं कि मेरा अल्लाह का हुक्म, इसलिए मुझे रिश्तेदारों के हकूक अदा करने हैं। हदीस पाक ने फरमाया जहां खुदा का हक टूटता हो वहां बाप की इताअत जायज नहीं, क्योंकि अल्लाह के हक को समझकर हम तो बाप का हक अदा करते हैं। और अब्बा ने कहा बेटा तुझे दाढ़ी नहीं रखनी, तो वह अब्बा की बात नहीं मानी जाएगी, वह अल्लाह की बात मानी जाएगी कि अब्बा का हक तो इसलिए मैं अदा करता हूं कि अल्लाह का हक है, अल्लाह का हुक्म है। मिश्का शरीफ की हदीस है ला ताअत ली मखलूक फी मासल खालिक, के मखलूक की इताअत खालिक की नाफरमानी में जायज नहीं है। माँ बाप ने कुछ शरीयत के खिलाफ कोई बात बता दी, बेटा शादी में बरघोड़ा भी लाना है, शादी में म्यूजिक भी बजाना है, इस वक्त बेटा माँ बाप की बात कभी नहीं मान सकता कि खुदा का हुक्म नहीं है। कि माँ बाप किसने इताअत करनी है कि अल्लाह का हुक्म है, रिश्तेदारों के हुकूक इसलिए अदा करने कि अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह के हुक्म को समझकर सिला रहमी करना उसके बहुत बड़े फायदे हैं। सबसे पहला फायदा यह होता है कि अल्लाह ताला खानदान मोहब्बत देगा। ये खानदान मोहब्बत इस वक्त पैदा होगी जबकि आदमी हुकूक अदा करेगा। ये सारी की सारी आपस में भाइयों में जो मोहब्बतें खत्म हैं और चचाओं के दरमियान मोहब्बत जो खत्म है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि ना भाई ने भाई के हक को अदा किया, ना माँ बाप ने औलाद के हकूक को अदा किया, ना औलाद ने माँ बाप के हकूक को अदा किया। घरों के अंदर मेरे भाई इस तरीके पर माहौल बन चुका है हकूक के तोड़ने का, तो आपस में क्या हो गए, इंतिशार और कतारहमी हो गई। साथी मिल मिल के बैठे डिस्टर्न नहीं, मोहब्बत का ये फायदा, सिला रहमी का फायदा ये होता है उससे मोहब्बतें पैदा होती है, खानदानों में जोड़ पैदा होता है। इससे मेरे नबी ने फजाइल सुना सिला रहमी करने के, और ये फरमाया जितना जल्दी आदमी नमाज पढ़ता है, आदमी रमजान का रोजा रखता है, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया किसी अमल का बदला दुनिया में जस्ट पहुंचता है और रिश्तेदारों के हकूक को अदा करने का बदला दुनिया में जल्दी मिलता है। सबसे पहला बदला अल्लाह का खानदान मोहब्बत देगा। नंबर दो अल्लाह ताला उसके रिस्क में बरकत देगा। ये रिस्क में जो क्या रिस्क में जब एक बच्चा घर में, मिसाल एक बच्चा घर में कारोबार करता है, बड़ा लड़का है, लड़का बड़ा होगा तो बाप का बिजनेस संभालता है, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा हो रहा था, लेकिन लड़के की शादी हो गई तो बीवी ने लड़के को कान में यूं कहा तुम्हारे छोटे भाई तो मोबाइल देखते हैं, घर में फिरते हैं, घूमते हैं, तुम 24 घंटे दुकान पर रहते हो ना, सारा तुम कमाते हो, सब घर में खाते हैं। बीवी ये जल्दी आदमी बीवी की बात को जल्दी सुनकर माँ बाप से अलग हो जाता है,
अब माँ बाप से अलग हो चुका, अब ज्यादा बार बार वो सुनाती रहती है तुम अकेले मेहनत करते हो, छोटे छोटे भाई तुमको बाद में कुछ भी नहीं देंगे, तो क्या करता है बार बार सुनने के बाद कहता है अम्मा अब कल से मेरा कारोबार अलग। अब कारोबार अलग होने के बाद फिर क्या होता है, कारोबार चलता नहीं है, क्योंकि उसने कतारहमी की और कतारहमी की पहली नफुसत क्या कि रिस्क में नफुसत आती है। तो क्या समझता है मेरे पर किसी ने कुछ किया है तो आमिलों के चक्कर लगाता है, आमिलों के चक्कर। मौली साहब मेरा कारोबार जब मजिया रहा था तो इतना अच्छा कारोबार चले कि मेरे दुकान अलग से कि चलती नहीं है, किसी ने कुछ किया ऐसा लगता है। क्या तुमको किसी पर शक है, क्या मेरे घर वालों पर शक है? वो अपनी बीमारी का इलाज ये नहीं सोचता कि मैंने अपने माँ बाप से जुदा हुआ हूँ, मैंने अपनी माँ का दिल तोड़ा है और अपने अब्बा का दिल तोड़ा है, मैंने कतारहमी की है और कतारहमी का बवाल रिश्ते की नहुसत की शक्ल में आसमान से उतरा है, इसे मेरी रोजी अल्लाह ने खींच ली है। मुफ्ती साहब ने एक वाक्य किताब में लिखा है कि एक बार सासू बहू दोनों आपस में झगड़े, सासू और बहू। तो सासू ने कहा आज तो मेरे बेटे को आने दे, ऐसी तेरी पिटाई कराता हूँ कि तू जिंदगी बराबर देखेगी। इसने कहा सासू ने बहू को कहा, बहू ने कहा मैं भी कहूंगी, तेरे अकेले की थोड़ी सुनेगा, मेरी भी मेरा शोहर है कि तेरी क्यों सुनेगा, कि तू खड़ी खड़ी कहेगी मैं पड़ी पड़ी कहूंगी, तू खड़ी खड़ी कहेगी, बच्चा जब आएगा बिजनेस से तो तू खाली कान में बात, मैं तो पड़ी पड़ी पूरी बात सुनाऊंगी रात को, और पड़े पड़े जो बात सुनाई जाती है ना वो बात असर करती है, उससे क्या होता है फिर मियाँ सुबह में उठते ही उसके जहन बदल जाते हैं, माँ बाप की दुश्मन उसके दिल में पैदा हो जाती है, फिर माँ बाप से अलग होकर अपना कारोबार बिजनेस अलग कर लेता है। समझ में आता है ना? सबसे बड़ी नेकी बायो सिला रखनी है, रिश्तेदारों से अच्छा बर्ताव करना हदीस पाक में है, उससे रिस्क में अल्लाह ताला बरकत देगा और अल्लाह ताला उम्र के दबी अल्लाह ताला बरकत देगा। ये कतारहमी अल्लाह को पसंद नहीं है, और सिला रखनी के बड़े बड़े फवाइद है। मेरे नबी ने फरमाया जन्नत में कतार रहमी करने वाला जन्नत में कभी नहीं जाएगा। एक बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम बैठे हुए हैं और आपने फरमाया मेरी इस मजलिस में अरफा की रात में एक इंसान भी कतार रहमी करने वाला हो यहां से उड़ जाए, जो न अपनी माँ से बोलता हो न खालू से बोलता हो, खूनी रिश्तों से अगर किसी का उससे तोड़ है तो यहां से उड़ जाए। आपने तीन बार ये बात दोहराई तो एक साहब वहां से खड़े हुए और खड़े होने के बाद अपनी खाला के पास, उनकी 1.5 साल से उनके ताल्लुकात नहीं थे, और उनके पास गए कि मुझे मैं तुम्हारे पास आया, तो उनकी खाला ने कहा तो खिलाफी आदत कैसे आ गया कि मैंने अल्लाह के नबी की बात सुनकर मैं आपके पास पहुंचा हूं। तो आपने सुलह कर ली, चाचा ने खाला ने उसके लिए मगफिरत की दुआ की और बांजे ने खाला के लिए मगफिरत की दुआ की, अल्लाह के नबी की खिदमत में आया। तो आपने पूछा भाई तुम कहां गए थे, या रसूलल्लाह मेरे और मेरे खाला के दरमियान ताल्लुकात अच्छे नहीं थे, तो मैं आपने जब कहा कि कतार हमें करने वाला यहां से उड़ जाए तो खाला के पास माफी सुलह करने गया था। आपने फरमाया तुमने अच्छा किया, अगर तुम अपनी चचा से खाला से माफी ना मांगते तो जहन्नम तुम्हारे तैयार थी। फिर नबी ने फरमाया उस कौम पर अल्लाह की रहमत कभी नाजिल नहीं होती जिस कौम में एक भी कतार हमें करने वाला मौजूद हो, पूरी कौम में पूरी बिरादरी में अगर एक भी कतारहमी करने वाला मौजूद है जो भाई से न बोलता हो बहन से न बोलता हो, उस पूरी कौम पर अल्लाह की रहमत नाजिल नहीं होगी। जब घर घर में कतारहमी हो और घर घर में तोड़ हो पैसों की बुनियाद पर, प्लॉट की बुनियाद पर, माल की बुनियाद पर, और मेरे नबी ने फरमाया मैं उस आदमी को जन्नत के बीचों बीच घर दिलाने का जिम्मेदार हूँ, घर दिलाने का जिम्मेदार हूँ, जन्नत के बीचों बीच जो हक पर होते हुए भी झगड़ा छोड़ दे, ये मकान मेरा है, मेरे भाई ने कब्जा किया है, पता उसको पता है, मेरी बहन ने कब्जा किया है, पड़ोसी ने कब्जा किया है, लेकिन झगड़ा नहीं करता। तो मेरे नबी ने फरमाया मैं जन्नत के बीच भी उसको घर दिलाने का जिम्मेदार हूं। जब नबी की जिम्मेदारी पूरी होगी सबर करने पर अल्लाह उसको जन्नत में मकान देगा। एक ही थाली में खेलने वाले दो भाई, एक ही थाली में खाने वाले और एक ही खलियान में खेलने वाले और एक ही माँ की छाती का दूध पीने वाले दो भाई और दो बहनें, चंद पैसों की बुनियाद पर, चंद माल की बुनियाद पर भाई भाई का गरीबान पकड़ रहा है और बात जनाजे तक पहुंचती है। तू मेरे जनाजे में नहीं, मैं तेरे जनाजे में नहीं, वो इंसान कभी वली बन ही नहीं सकता। और हदीस पाक में है कतारहमी करने वाले का खात्मा कभी अच्छा नहीं होता। एक डॉक्टर फरमाते हैं, अमेरिका के डॉक्टर कहते हैं मेरे पास बहुत से पेशेंट मेरे यहाँ दाखिल हुए हैं, मैंने उनकी आखिरी हालत देखी है, जिन लोगों के ताल्लुकात रिश्तेदारों से अच्छे थे अल्लाह ने उनका खात्मा अच्छा किया है, और दिनदार लोग मेरे पास आए, चेहरे पर दाढ़ी भी थी, नमाजों के पाबंद भी थे, लेकिन अगर उनके ताल्लुकात सिला रहमी के नहीं थे मौत के तो उनको कलबे की तौफीक नसीब नहीं हुई। दुनिया तो बायो फानी चीज है,
दुनिया को खत्म होने वाली चीज है। और आदमी दुनिया की बुनियाद पर भाई भाई से नहीं बोलता, भाई बहन से नहीं बोलता, अरे चचा से नहीं बोलता। शादी में तुम मेरी घर की शादी में क्यों नहीं आए? मैंने आपको कहा था हमें तो अल्लाह का हुक्म समझकर हक अदा करना है। आज तो क्या करते हैं उनके, अगर वो अच्छा रखते तो हम भी अच्छा रखते। मेरे नबी ने फरमाया ये तो कोई सिला रहमी नहीं है, लैसल वासिलु बिल मुकाफी। सिला रहमी वो नहीं है कि बराबर सराबर का मामला हो कि वो हमारे घर पर हुआ तो हम उनके घर पर जावे, वो हमारी शादी में तो हम उनके शादी में जावे। ये तो दूसरा इंसान भी करता है। ولكن الواسن الذي اذا قطبت رحمه وصله بلکہ فرمایا صلہ رحمی تو وہ ہے جو تم سے قطع تعلق کرتا ہو اور تم ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہو۔ 100 رکعت نفل نماز پڑھنا تو آسان ہے، 100 رکعت نفل نماز پڑھنا ایک ہی وقت میں آسان ہے، لیکن جو ہم سے بات نہ کرے اس کے سامنے مسکرانا مشکل ہے۔ لیکن یہی ایمان کی علامت ہے میرے بھائی، اس کے سامنے آدمی کو توجہ کی ضرورت ہے۔ میں ایک آپ کو واقعہ سناؤں، آپ کو تعجب ہوگا۔ مکہ المکرمہ میں خوراسانی تاجر تھا، تاجر خوراسان کا، عراق کا رہنے والا، اتنا بڑا آدمی کہ لوگ اس کے بعد اپنی امانتیں رکھواتے تھے۔ دیندار آدمی، امانت دار آدمی۔ فقہ بلے سمرقندی نے اپنی کتاب میں واقعہ نقل کیا ہے کہ لوگ اپنی اپنی امانتیں 1000 اشرفیہ 10000 اشرفیہ اس کے پاس بطور امانت کے رکھواتے تھے، اور مکہ المکرمہ میں وہ انسان نیک اور امانت دار کے نام سے مشہور تھا۔ ایک انسان کو سفر پر جانا تھا، پہلے کی طرح بڑے بڑے مکان تو تھے نہیں، اکاؤنٹ تو تھے نہیں، بینکیں تو تھی نہیں۔ اس نے اس کو 10000 اشرفیہ بطور امانت کے دی کہ میں سفر سے آ کر لے لوں گا۔ جب وہ سفر سے واپس ہوا تو خراسانی کا انتقال ہو چکا تھا، تو اس کے گھر والوں سے پوچھا، بھائی میری یہ رقم تمہارے ابا کے پاس ہے، تم کو پتہ ہے؟ انہوں نے لا علمی کا، تم کو کچھ پتہ نہیں ہے۔ بہت پریشان تھا، بڑی قیمت تھی 10000 اشرفیہ سونے کے سکے۔ تو مکہ المکرمہ کے علماء سے اس نے جا کر یہ بات طلب کی، ہمارا کوئی بھی مسئلہ ہو میرے بھائی، علماء کے پاس جا کر اپنے مسائل کا حل تلاش کریں۔ علماء وہ ٹیم ہے دنیا میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی معجزات معجزہ ہیں، تمہارے سارے مسئلوں کا حل علماء کے پاس ملے گا۔ ان کے سامنے قرآن ہوتا ہے، ان کے سامنے حدیث پاک ہوتی ہیں، ان کے سامنے کتابوں کا مطالعہ ہوتا ہے۔ وہ زندگی کے سارے مسائل کا حل وہ اللہ اور اللہ کے نبی کے منشا کے مطابق آپ کو سمجھائیں گے۔ تو علماء نے کہا کہ زمزم کے کنویں کے پاس تو جا، اور زمزم کے کنویں کے پاس جا کر 3 مرتبہ سوال کر، یہ فلانے میری اشرفیہ تیرے پاس موجود ہے، مجھے واپس کر لے۔ 3 مرتبہ آواز، 3 دن 3 مرتبہ آواز لگانے کے بعد کوئی جواب نہیں ملا۔ اس علماء کو اگر کارگزاری سنائی تو علماء نے کہا انا للہ کہ بھائی انا الیہ راجعون۔ اب لگتا یہ آدمی شاید جنتی نہ ہو، ایک آدمی تھا۔ تو علماء نے یوں کہا کہ ایک وادی ہے، وادی جس کا نام ہے برہود، جب کفاروں کی روحوں کو اللہ تعالیٰ وہاں بھرتا ہے، وہاں لیتا ہے، وہاں جا کر 3 مرتبہ آواز لگا۔ جب وہاں وہ پہنچا تو اسے آواز لگا، پہلی مرتبہ فلانے تو اسے فوراً جواب دیا کہ بھائی صاحب تمہاری پوری کی پوری امانت میرے پاس محفوظ ہیں، میری موت کا وقت قریب آ چکا تھا، مجھے اپنی اولاد پر اطمینان کا اندیشہ نہیں تھا، اسے میں نے تمہاری امانت کو کھلا مکان کے اندر کھڈے میں ڈال دی ہے، میرے بیٹے کو جا کر وہ مکان کو تلاش کر اپنی امانت کو لے لو۔ اس نے پوچھا تم یہاں کیسے؟ میں خوراسان کو چھوڑ کر میں یہاں مکہ مکرمہ میں رشتے داروں کو ناراض کر کے آیا تھا، تو آج اللہ نے میری پکڑ کر لی۔ کتنے لوگ دور و دراز احمد آباد میں رہتے ہیں، کوئی ماں سے بات نہیں کرتا، کوئی باپ سے بات نہیں کرتا، کوئی بہن سے بات نہیں کرتا، کوئی پورا خوراسان نہ ماں کی خبر لیتا ہے، نہ ابو کی خبر لیتا ہے، نہ رشتے داروں کی خبر لیتا ہے۔ یا انسان دن کے 40 مہینے کے 40000 کماتا ہو، وہ رشتے دار ہوں گے جن کو کھانے پینے کا فاقہ ہوگا، جن کے گھر میں اناج نہیں ہوگا، جنہوں نے کبھی کھانے میں ایپل اور سیب نہیں دیکھا ہوگا، لیکن کبھی مالدار آدمی اپنے رشتے داروں کے حقوق کو ادا نہیں کرتا۔ بلرحام رشتے داروں کے حقوق کو ادا کرو، ان کی خبر گیری کیا کرو، ان کے گھر جا کر ان کے بارے میں پوچھو تمہارے۔ اور حق قرآن میں اللہ نے جب اپنے حق کو بیان کیا ہے، وہ قرآن یوں کہا وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ، رشتے داروں کے حقوق کو گن گن کے ادا کرو۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ قطع رحمی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ پتہ بیٹھے ہوئے تھے، اپنے حلقے میں یوں فرمایا، اس مجلس میں کوئی انسان قطع رحمی کرنے والا ہو تو کھڑا ہو جاوے۔ ایک انسان اٹھا اور اٹھنے کے بعد فرمایا، چونکہ آج ہم اللہ سے دعا کرنے والے ہیں، اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے، لیکن اس مجلس میں ایک انسان بھی قطع رحمی کرنے والا ہوتا ہے تو آسمان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔
से मेरे भाई सबर के साथ जिंदगी गुजारना सीखो। छोटी छोटी बातों में झगड़ा कर लेना और छोटी छोटी बातों में बड़े मसाइल पैदा कर लेना, ये इंसान कभी कामयाब नहीं हो सकता। सबके हकूक को अदा करो, ये हमारी जिम्मेदारी बनती है। और मेरे नबी ने फरमाया, तुम्हें जो रोजी मिलती है ना, तुम्हारे घर के कमजोर फर्द की बुनियाद पर मिलती है। चाहे तुम्हारा टाइटल कितना ही बड़ा क्यों ना हो, इंजीनियर हो, कितनी बड़ी डिग्री हो, लेकिन तुमको जो रिस्क मिलता है, तुम्हारे घर के सबसे कमजोर इंसान की ज़ौप की बुनियाद पर अल्लाह तुम्हारे घराने में रोजी पहुंचाता है। ये अल्लाह के नबी की हदीस है। अब रोजी तो अल्लाह तबारक व ताला देता है, हमारी जिम्मेदारी बनती है रिश्तेदारों के हकूक को अदा करना। एक है हक को जानना, अब्बा के इंतकाल के बाद अब्बा के दोस्तों के हकूक को अदा करना, उनके पास जाना, उनकी दावत करना, उनकी सोहबत में बैठना कि अब्बा के दोस्त थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने हमें जिंदगी गुजारने का पूरा तरीका बताया है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कलीमुल्ला बने कोहे तूर, जब अल्लाह से मुलाकात की मूसा अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह से हम कलामी हुई तो जन्नत के दरवाजे खुले, तो देखा अल्लाह ताला के अर्श के तले एक इंसान सोया हुआ है। अल्लाह ताला के अर्श के तले, पूछा रब्बुल आलमीन ये कौन सा मर्द है जो इतनी बड़ी नियामत के अंदर मौजूद है। तो मेरे अल्लाह ने कहा, मूसा मैं नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन तू ये पूछ ये किस अमल की बुनियाद पर अल्लाह के अर्श के तले सोया हुआ है। अरे मूसा ने कहा, अल्लाह जरूर बताए। तो तीन बातें बताई। पहली बात ये बताई कि वो कभी वालिदैन की नाफरमानी नहीं करता था, और नंबर दो ये बात बताई कि वो कभी किसी को अल्लाह ने नियामत दी हो, माल की नियामत दी हो, या इल्म की नियामत दी हो, या डिग्री की नियामत दी हो, कभी किसी पर हसद ईर्ष्या नहीं करता था। नंबर तीन, कभी मौत तक उसने रिश्तेदारों के साथ कभी बदसुलूकी का मामला नहीं किया। रहमी बहुत बड़ी चीज है, हर एक के हकूक को अदा करना, उनके पास बैठना। लोग सालों गुजर जाते हैं, न कोई फूफी के पास जाता है, न फोन से रब्ता होता है, न चचा के पास जाते हैं। अल्लाह मुझे माफ करे, माँ बाप कब्रस्तान में सोए हुए हैं लेकिन कभी कब्र पर जाने की तौफीक नहीं होती। दुनिया की मोहब्बत यहां तक पहुंच चुकी है। अबू इसहाक इस्फराइल रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं। एक इंसान ने आकर उनको कहा, या शेख, मैंने रात को ख्वाब में देखा कि आपकी पूरी की पूरी दाढ़ी जवाहिर याकूत और मोतियों से मुरस्सा है, मोतियों से जुड़ी हुई है। तो कहा, सदक तुले सज कहा, सदक तुले सज कहा, मसह तो यू फरमा मसह तो बिहा अलबार यहां तक कदम उम्मी, तुने सच कहा, मैंने कल ही गुजश्ता रात अपनी दाढ़ी से अपनी माँ के पैरों को मैंने झाड़ा था, अपनी माँ के पैरों को साफ किया था। ये इस्लामी पैगाम है, इस्लामी जिंदगी है। हुकूक कैसे अदा करना, अल्लाह का हक थोड़ा भी कम अदा करोगे अल्लाह फजल से माफ कर सकता है, अल्लाह बहुत बड़े फजल वाले हैं। लेकिन रिश्तेदारों के हुकूक अदा नहीं किया, मखलूक के हुकूक अदा नहीं किया, तो वह माफी की कोई गुंजाइश नहीं है। हदीस पाक में है, मैं आपको आखिरी बात बताऊं, अल्लाह ने पूरी दुनिया की मखलूकात को पैदा किया, वह फरक मिन खल्क आदम, तमाम मखलूकात की पैदाइश से जब अल्लाह ताला फारिग हुए तो रिश्तेदारी अल्लाह के सामने खड़ी हो गई। और कहा, अल्लाह तूने मुझे पैदा तो किया और तूने मेरे हुकूक भी बता दिए कि ये करना है, लेकिन उसकी गारंटी क्या कि लोग रिश्तेदारी को अदा करेंगे कि नहीं करेंगे। अल्लाह के सामने रिश्तेदार ने सवाल किया। बुखारी शरीफ की रिवायत है, तो मेरे अल्लाह ने कहा, तो इस बात पर राजी हो जा, मैं गारंटी देता हूँ जो रिश्तेदारी के हक को अदा, जो तुझसे जुड़ेगा मैं उससे जुड़ूंगा, और जो तुझसे कटेगा मैं उसको काटूंगा। अल्लाह ने गारंटी रिश्तेदारी को बता दी है। रिश्तेदार रहमी करना सीखो। शब कदर की रात में कतार रहमी करने वाले की मगफिरत नहीं होती, शब बरात की रात में कतार रहमी करने वाले की मगफिरत नहीं होती। और मेरे नबी ने फरमाया, वो इंसान जो कतार रहमी करता हो वो जन्नत की खुशबू भी सूंघ नहीं सकेगा। और रिश्तेदार रहमी करने के फदाइल के, जो माँ बाप से अच्छा हकूक अदा करता हो, रिश्तेदारों को हकूक अदा करता हो, तीन फजीलतें बताई। अल्लाह खानदान में मोहब्बतें देगा, अल्लाह उसकी उम्र में अल्लाह बरकत देगा, अल्लाह उसकी रोजी में अल्लाह बरकत देगा। रिश्तेदार रहमी करने के फवाइद है, अल्लाह राजी होगा, शैतान नाराज होगा, और अल्लाह खात्मा अल्लाह पाक उसका कलबे के साथ करेगा। ये रिश्तेदार रहमी करने के फजाइल है। अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे, अल्लाह आपको भी अमल की तौफीक दे। जिंदगी सबर के साथ, तहमुल के साथ, लेट गो के साथ, बर्दाश्त करते हुए जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। और आप छोटी छोटी बातें भूल कर रिश्तेदारी के हकूक अदा करने के, अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुरान को हमने छोड़ दिया, सुन्नत से भी रिश्ता तोड़ लिया। कुरान को हमने छोड़ दिया, सुन्नत से भी रिश्ता तोड़ लिया। असला से निस्बत हमको नहीं, इस तौर से हम बेनूर हुए। अब दीन रहा जब हम में नहीं, दुनिया में
हम कमजोर।